गैस जिनको चाहिए राइजन में पीसी वो ले जाओ बिल्कुल ही चीपेस्ट एंड बेस्ट प्राइस में, जिसका प्राइस होने वाला 20,900 रुपीज। चलिए क्या कंपोनेंट्स वीडियो में बने रहना। और इस प्रोसेसर जो बात करते हैं 5600 GT प्रोसेसर लगा हुआ है इसके अंदर, ऑनबोर्ड ग्राफिक्स कार्ड है इसके अंदर में। मदरबोर्ड की जो बात करते हैं आसूस की तरफ से आने वाला 520 मदरबोर्ड है आसूस के अंदर। रैम की जो बात करते हैं 8 GB कोरसेल का डबल रैम 16 GB रैम लगा हुआ है इसके अंदर। SSD की जो बात करते हैं 500 GB WD की तरफ से आने वाला 500 GB SSD, साथ में ही आईबोल का पावर सप्लाई 500 वाट लगा हुआ है और साथ में 4 पंखे वाला कैबिनेट लगा हुआ है। इस टाइप का यदि पीसी आप लोगों को चाहिए तो अपना गेमिंग स्टोर पे और ले जाओ। 102 विशाल ओवन एड्रेस होने वाला है। और लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और सब्सक्राइब जरूर करना।